ये जो वेल्डिंग कर रहा है ना, ये है IBR वेल्डर, इसी को हम लोग बोलते हैं HP वेल्डर, हाई प्रेशर वेल्डर। और ये आर्गन वेल्डिंग हो रही है। एक हाथ में टॉर्च है, आर्गन टॉर्च, और दूसरे हाथ में फिलर वायर, जो मैंने आपको दिखाया है। ये फिलर वायर की कैटेगरी भी अलग अलग होती है, 90S, 80S, 70S, D2, D3। ये सब मेटल के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन से मेटल में कैसी वेल्डिंग होनी है। हाई LI, लो LI, T11, T22, T91, ये सब मटेरियल होते हैं, मेटल होते हैं अलग अलग एरिया के लिए। ऐसा नहीं कि पावर प्लांट में जो लोहा लगा है सब एक ही तरह का लोहा होता है, सभी जगह के लिए अलग अलग होते हैं।